क्रिकेट में टेक्नोलॉजी ने जितना फायदा दिया है, आज हमें उससे कुछ नुकसान भी देखने को मिला है। जहां टेक्नोलॉजी एरर के चलते रोहित शर्मा को दिया गया है आउट। क्या वो आउट था या वो नॉट आउट, उसके बारे में करेंगे डीप विश्लेषण क्रिकेट इन इंडिया के यूट्यूब पेज पे। यहाँ पर मैं हूं आपके साथ लक्षित। आज का मुकाबला खेला जा रहा था मुंबई और कोलकाता के बीच में, जहां पे दूसरी पारी में लक्ष्य था मुंबई इंडियंस के लिए 166 रनों का, जिसका जब पीछा करने आते हैं रोहित शर्मा, ईशान किशन ओपनिंग पे दूसरी पारी का पहला ओवर डालते हैं टिम साउदी। उस ओवर में पहली 5 गेंदों में 2 रन बने थे, लेकिन सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल बॉल, अगर वो नो बॉल बॉल के बाद बात करें दिल्ली के मुकाबले में, आज ये हो रही है, जहां पूरे ट्विटर पे इस बारे में चर्चा चल रही है। सोशल मीडिया पे भंडार लग चुका है कि वो नॉट आउट था रोहित शर्मा का। बताते हैं आपको हुआ क्या था। छठी गेंद थी पहले ओवर की, गेंद जाती है रोहित शर्मा से विकेट्स के पीछे शेल्डन जैक्सन के दस्तानों में, जहां से एक काफी ह्यूज अपील आती है आउट के लिए। अंपायर ने तो उसे नॉट आउट दिया, बाद में केकेआर के कप्तान श्रेयस अय्यर ने किया वहां से डीआरएस लेने का फैसला। और जब वो कॉल जाती है थर्ड अंपायर के पास चेकिंग के लिए, वहां हम देखते हैं जब अल्ट्रा एज का मीटर आता है, गेंद का बल्ले से संपर्क होने से पहले ही अल्ट्रा एज के बार पे हम स्पाइक्स देख सकते हैं। जबकि रूल्स और टेक्नोलॉजी ये कहती है जब गेंद का संपर्क पैड के साथ, बल्ले के साथ या किसी भी चीज के साथ होता है, तभी वहां पे स्पाइक्स बनती हैं। लेकिन जब गेंद हवा में थी, जब गेंद बल्ले और पैड दोनों से दूर थी, तब भी वहां पे स्पाइक्स आ रहे थे। तो ये टेक्नोलॉजी एरर था। उसके बाद यहाँ पे ये सवाल उठाए जा रहे हैं इस मुकाबले के थर्ड अंपायर ब्रूक्स ऑक्सेनफर्ड पे कि अगर गेंद और बल्ले का एक विजुअल इंपैक्ट है ही नहीं वहां पे, तो अब मात्र अल्ट्रा एज के स्पाइक्स की लकीरों के तहत उसे आउट किस तरह से दे सकते हैं। बात की जाए, इस आउट को हुए अभी 1 घंटा भी नहीं हुआ है और ट्विटर पे 5000 से ज्यादा ट्वीट्स आ चुके हैं, जहां पे स्पोर्ट्स के जर्नलिस्ट जाने माने विक्रांत गुप्ता ने इस बारे में किया है ट्वीट, और काफी बड़े बड़े नाम इस बारे में ट्वीट कर रहे हैं। अगर यहां से मुंबई इंडियंस इस मुकाबले को हारती है, तो ये एक काफी बड़ा चर्चा का मुद्दा बन जाएगा कि अगर आप टेक्नोलॉजी का सपोर्ट ले रहे हैं और वो टेक्नोलॉजी उतनी पर्याप्त नहीं है, क्या फायदा फिर ऐसी टेक्नोलॉजी का, क्योंकि रोहित शर्मा की विकेट, वो भी महज 2 के स्कोर पे, उतनी ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए मुकाबले में जीत दिलाने के लिए। कप्तान रोहित शर्मा की विकेट इस लिहाजे से आनी मुंबई के फैंस को अच्छा तो नहीं लगेगा, ना ही खुद रोहित शर्मा को। सवाल यहां से उठाए जाएंगे अंपायरिंग स्टैंडर्ड्स पे, ब्रूक्स ऑक्सेनफर्ड पे, टेक्नोलॉजी पे। देखना है अंत में होगी किसकी गलती। आप बताइए कमेंट सेक्शन में, आपके अकॉर्डिंग पीछे फोटो देख सकते हैं, उसको देख के बताइए, उसे देख के बताइए क्या आपके अकॉर्डिंग ये आउट था या नॉट आउट था, क्योंकि गेंद का बल्ले पे संपर्क होने से पहले ही वहां पे हमें स्पाइक्स देखने को मिल गए, जो रूल्स के तहत और टेक्नोलॉजी के तहत होता नहीं है अक्सर। किसकी थी गलती वो भी देखा जाएगा। तब तक के लिए आप लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, और जैसा कि आपको कहा है कमेंट सेक्शन में बताइए अगर आप थर्ड अंपायर होते, इसे आउट देते या नॉट आउट डिक्लेयर कर देते। साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए क्रिकेट इन इंडिया के यूट्यूब चैनल को, जानने के लिए आईपीएल और क्रिकेट से जुड़ी हर एक ताजा अपडेट, वो भी सबसे पहले।